लद्दाख में शनिवार को एक बड़ा हादसा हो गया जब सैनिकों से भरी एक गाड़ी 60 फीट खाई में जा गिरी। जी हां, जिसमें 9 जवान शहीद हो गए हैं। सेना के काफिले में 5 गाड़ियां शामिल थी। इन वाहनों में कुल 34 जवान सवार थे। पूरी खबर हम आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कृतिका और आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स। देखिए, लद्दाख के लेह में सेना का एक वाहन सड़क से फिसल कर गहरी खाई में गिर गया, जिसमें वाहन में सवार 10 में से 9 जवान शहीद हो गए। एक जवान को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। शहीदों में सेना के 2 JCO और 7 जवान शामिल हैं। बताया तो ये भी जा रहा है कि शनिवार शाम लगभग 6:30 बजे के आसपास कियारी लेह में नियोमा की ओर जाने वाले मोड़ पर वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। एक एम्बुलेंस समेत 5 वाहनों का काफिला शनिवार शाम को लेह से लद्दाख के कियारी के लिए निकला था। ये जवान कियारी में बने सेना के डिविजनल हेडक्वार्टर जा रहे थे। बता दें कि लेह से कियारी की दूरी करीब 110 किलोमीटर की है। काफिला कियारी पहुंचने ही वाला था कि 7 किलोमीटर पहले नियोमा के पास सेना का एक ट्रक सड़क से फिसल गया और 60 फीट गहरी खाई में जा गिरा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, पीएम नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, गृह मंत्री अमित शाह, जेपी नड्डा, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी समेत कई नेताओं ने हादसे पर दुख जताया है। पीएम मोदी ने ट्विटर पर लिखा कि लेह के पास दुर्घटना से दुख हुआ, जिसमें हमने भारतीय सेना के जवानों को खो दिया है। राष्ट्र के प्रति उनकी सेवा सदैव याद रखी जाएगी। शोक संतप्त परिवारों के प्रति संवेदनाएं। वहीं इस भीषण हादसे पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट करके यह कह दिया कि लद्दाख में लेह के पास एक दुर्घटना में भारतीय सेना के जवानों की मौत से दुखी हूं। हम अपने राष्ट्र के प्रति उनकी अनुकरणीय सेवा को कभी नहीं भूलेंगे। मेरी संवेदनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ है। साथ ही घायल कर्मियों को फील्ड अस्पताल ले जाया गया है। उनके शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना भी की जा रही है। बहरहाल, और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़ रही जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।